आज राम अपने गुरुदेव की आज्ञा पा करके धनुष को तोड़ने के लिए चले, चरण स्पर्श किए, क्या किया फिर पता नहीं कब झुका धनुष, आवाज आई एक कान में, टूटी पड़े धुनी भरी आई सबके कानन में। आज महाराज वो धनुष पता ही नहीं चला कब झुका और कब वो धनुष टूट गया, और जैसे ही वो धनुष टूटा तो ध्यान रखना महाराज ऐसा ही नहीं, टूटे धनुष वीर भई भारी और जागे परशुराम बलधारी। जैसे ही वो धनुष टूटा मेरे श्रोताओं, कैलाश पर्वत पे परशुराम तपस्या कर रहे थे, धनुष के टूटने की आवाज सुनी तो उसी समय महाराज सभा में पहुंच गए जाके, और जैसे ही सभा में पहुंचे देखा, जवाब दिया ये भारी भीड़ भाड़ लगी है।